Hello, hello. I'm going to Delhi for my license renewal and you better come with me. Okay, so that was my formal outfit for the day. No, not the shoes. ये चप्पल मुझे वो रूम में मिला था. So this is our room guest house का which was okay for just 4 days and the balcony was the best part. तो जाके फ्रेश होके आई हैड माई डिनर बिकॉज जल्दी सुबह उठना था बिकॉज हमें जाना था टर्मिनल 2 विच इज़ टास्क और शायद ये लास्ट ट्रेनिंग था हमारा ये यहाँ पे हैंगर में और सेशन के बीच में इट्स अ ब्रेक टाइम तो पैंट्री में हम लोग ऐसे ही टाइम पास करते हैं और अभी रिसेंटली मैंने हेयर शॉर्ट करवाया है आई एम कीपिंग माई हेयर ओपन विथ यूनिफॉर्म सो लेट मी नो हाउ एम आई लुकिंग ओके और अभी हो गया छुट्टी वी आर गोइंग बैक टू आवर गेस्ट हाउस सो बाय बाय